नमस्कार दोस्तों, गैजेट शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों आगे जानेंगे एक शानदार नेबुलाइजर के बारे में जो आता है ओटिका ब्रांड से। ओटिका ONEB9 नेबुलाइजर की कीमत है सिर्फ 1100 रुपए। 1500 रुपए से कम कीमत में या यूं कहीं 1000 रुपए के रेंज में यह अभी सबसे बढ़िया विकल्प है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। शुरू करते हैं जानने से इसके खास खूबियों एवं कार्य निष्पादन क्षमता को। यह नेबुलाइजर परफेक्ट है हेवी यूज के लिए, लगातार इस्तेमाल के लिए, इसीलिए यह एक बढ़िया विकल्प है, उपयुक्त है हॉस्पिटल के लिए। इसका इस्तेमाल कर सकते हैं एडल्ट के साथ, चिल्ड्रेन के साथ। इसमें दिया गया प्योर कॉपर मोटर। इसका इस नेबुलाइजर का होगा लॉन्ग लाइफ। चलने के दौरान बहुत कम शोर करती है यह। वेट है 1.5 kg यानी कि 1.5 किलो। भारत में निर्मित उत्पाद है यह। ऑनलाइन खरीदेंगे, अमेजन से खरीदेंगे तो मिलेगी 10 दिन की रिटर्न वारंटी। वहीं ब्रांड की तरफ से मिलेगी 18 महीने की वारंटी यानी कि 1.5 साल की वारंटी। तो दोस्तों अब आइए जानते हैं इस नेबुलाइजर के साथ मिलने वाले एसेसरीज के बारे में। इसके सेल्स बॉक्स में आपको क्या क्या मिलेगा उसके बारे में जानते हैं। तो जब आप इस नेबुलाइजर को खरीदेंगे, बॉक्स आपके घर पे डिलीवर होगा। इसके बॉक्स को खोलेंगे तो ये सारी चीजें आपको मिलेंगे। नेबुलाइजर मेन यूनिट, एयर ट्यूब, चाइल्ड मास्क, अडल्ट मास्क, 5 एयर फिल्टर, ऑटोमाइजर, माउथ पीस, प्रोडक्ट मैनुअल एंड वारंटी कार्ड। दोस्तों शायद आपने ओटिका ब्रांड के बारे में नहीं सुना है, लेकिन यह एक जाना माना ब्रांड है हॉस्पिटल में इस्तेमाल होने वाले इक्विपमेंट्स के लिए। ओटिका ब्रांड का यह नेबुलाइजर 1000 रुपए के रेंज में अभी सबसे बढ़िया विकल्प है। इसका लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं, हेवी ड्यूटी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसकी मोटर का क्वालिटी काफी बढ़िया है। उसमें है 100% कॉपर वाइंडिंग। तो लगातार इस नेबुलाइजर का इस्तेमाल हो सकता है एरोसोल थेरेपी देने के लिए। तो आप इसको पर्सनल यूज के लिए भी खरीद सकते हैं और हॉस्पिटल में इस्तेमाल करने के लिए भी। जब यह परफेक्ट है हेवी यूज के लिए, ऑफ कोर्स एक बढ़िया विकल्प है पर्सनल यूज के लिए। दोस्तों ओटिका ब्रांड के इस बढ़िया बेस्ट सेलिंग नेबुलाइजर जो उपलब्ध है 1100 रुपए में, इसको खरीदने का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आज एक गैजेट्स.शिक्षा पर, वहां पर आप जान पाएंगे कि 1000 से 5000 रुपए के रेंज में और कौन कौन से बेहतरीन नेबुलाइजर उपलब्ध है भारतीय बाजार में, जिसको आप कंसीडर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको यह रिव्यू प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।